मेरे दुकान पे न्यू जेली आई हुई है। ये बच्चे लोग आ जाओ, मेरे दुकान पे जेली आई है। जेली एक का दो, एक का दो। यहाँ पे क्या गिरा हुआ है? ये तो जेली लगता है, मैंने इसे कभी देखा नहीं। चलो अच्छा खा के देखते हैं इसे। वाह कितनी अच्छी लग रही है, खाने के बाद कितनी अच्छी होगी। यम्मी यम्मी, ये तो बहुत अच्छा लग रहा है, मुझे और खाना है। मेरे पास तो खत्म हो गया और पैसे भी नहीं है। चलो लक्का को चुतिया बनाते हैं। ए लक्का के बच्चे, मुझे यहाँ पे जेली दे। तूने मुझे जेली नहीं खाली पकड़ा दिया था, मैं यहाँ पे पूरा लेके जाऊंगा। और हाँ, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लो।